हाय गाइस, वेलकम टू माय चैनल। आई एम पी बॉय। आज हम लोग कोई अनबॉक्सिंग नहीं करने वाले। आज हम लोग करने वाले आज आपको दिखाने वाला हूँ कि एक फ्लाइंग एरोप्लेन जो बर्ड जैसा फ्लाई करता है, जो कि आपने आते समय देख ही लिया होगा टाइटल में। तो अभी चलिए आपको दिखाता हूँ। आप इधर देख सकते हैं मेरा अभी ये तैयार हो गया है लेकिन एक अभी लास्ट चीज़ बाकी है, वो है इधर एक चीज़ करना है। देखिए अभी इधर ऐसे करना है। देखिए इधर से ऐसे थोड़ा फाड़ के इसको थोड़ा इस तरफ बेंड कर देना है, ऐसे ऐसे। देखिए ऐसे बेंड कर देना ताकि जो हवा है इसको थोड़ा पुश कर सके। इस तरह भी सेम करना है, वरना प्लेन का कंट्रोल बिगड़ जाएगा। तो इधर भी सेम करके। तो चलिए अभी इसको टेस्ट करते हैं। तो जैसा कि अभी आ चुका है हम इधर, तो अभी ये मैं ट्राई करने वाला हूँ। तो अभी ये लो, तो इधर तो जगह थोड़ा कम है, फिर से ट्राई करते हैं। तो और एक ट्राई करने वाला हूँ इधर। अगर आपने अभी तक ये वीडियो देख लिया है तो थैंक यू वेरी मच। और अगर वीडियो अच्छा लगा है तो एक लाइक कर देना, शेयर कर देना और चैनल को सब्सक्राइब कर देना। तो मैं मिलता हूँ आपको नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए बाय बाय।